कभी कभी हम उन चीजों से भी बोर हो जाते हैं जिनके लिए एक वक्त पर हम पागल थे। वो गाने जो कभी दिल को छू जाते थे, अब सुने बिना ही स्किप कर देते हैं। वो लोग जिनसे घंटों बातें किया करते थे, अब रिप्लाई देने का भी मन नहीं करता। वो सपने जिनके लिए रातों को जागते थे, अब पूरे होने पर भी अधूरे लगते हैं। क्या हम बदल गए, या फिर जिंदगी ने हमें सिखा दिया कि कुछ चीजें हमेशा नई नहीं रहती, चाहे वो कभी हमारी दुनिया ही क्यों ना हो।